ये देखिए। उसके बाद यहाँ पर होगा दोस्तों, ये देखिए साउंड होगा, रीसेट सेटिंग। रीसेट सेटिंग पे जैसे ही क्लिक करिएगा, उसके बाद दोस्तों आप अपना जो होगा पासवर्ड, चलिए पासवर्ड डाल देते हैं। आप पासवर्ड तो सब मोबाइल में जो आपका आवाज़ नहीं आ रहा है उसको कैसे दिक्कत। तो हेलो दोस्तों, सलाम आदाब, सत श्री अकाल, स्वागत है हमारा यूट्यूब चैनल। तो हमारा यूट्यूब चैनल पर न्यूज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। तो चलिए बताते हैं आपको कि आवाज़ क्यों नहीं आ रहा है या क्या प्रॉब्लम है। तो चलिए मोबाइल के फ़ोन स्क्रीन पर लेके चलते हैं और आपको दिखाते हैं। ये दोस्तों मोबाइल के फ़ोन स्क्रीन पे आ गए हैं और चलिए आपको दिखाते हैं कि आपका मोबाइल में आवाज़ क्यों नहीं है, क्या प्रॉब्लम है। उसके लिए आपको दोस्तों पहले आपको सेटिंग ढूंढ लेना है। तो चलिए आपको दिखाते हैं। चलिए पहले सेटिंग आप अपना ढूंढ लीजिएगा। तो ये देखिए दोस्तों सेटिंग, तो सेटिंग पे आप क्लिक करिएगा। सेटिंग पे आप जैसे ही क्लिक करिएगा आपका कुछ इस प्रकार से खुल जाएगा। ये देखिए। उसके बाद यहाँ पर होगा दोस्तों, ये देखिए साउंड। साउंड पे आप जैसे क्लिक करिएगा दोस्तों, पहले आप देख लीजिएगा आपका इस पे होगा, यहाँ पर होगा। तो पहले दोस्तों आप इस पे कर लीजिएगा। और दूसरा काम है दोस्तों, आपको यहाँ वॉल्यूम पे टिप करके आपको चेक कर लेना है दोस्तों कि आपका कितना है, यानी कि आवाज़ कर रहा है। ये देखिए, आपका जितना मन करे उतना रख सकते हैं। ये देखिए, ये देखिए, ये देखिए, कुछ इस प्रकार से आपका भी कर लेना है। और दोस्तों आप सबसे मेन काम है दोस्तों, आपको क्या करना है। तो चलिए दिखाते हैं आपको क्या करना है। उसके लिए दोस्तों चलिए इसको स्क्रॉल करते हैं, यहाँ पर चलिए नीचे चलते हैं। तो ये देखिए दोस्तों नीचे चलिएगा। नीचे जाने के बाद, पूरा नीचे जाने पर जनरल मैनेजमेंट होगा। तो जनरल मैनेजमेंट पे आप क्लिक करिएगा। जनरल मैनेजमेंट पे जैसे ही क्लिक करिएगा तो देखिए आपका कुछ इस प्रकार से आपका भी शो हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों आप नीचे चलिएगा, यहाँ पर होगा दोस्तों रीसेट। रीसेट पे आप क्लिक करिएगा। तो चलिए रीसेट पर क्लिक करते हैं। तो ये देखिए दोस्तों रीसेट पे क्लिक करने के बाद यहाँ होगा रीसेट एलो सेटिंग, रीसेट नेटवर्क सेटिंग, रीसेट, यानी कि ये कुछ इस प्रकार से होगा आपका भी फ़ोन में। तो उसको पहले आप ऊपर वाला को रीसेट एलो सेटिंग पे आप क्लिक करिएगा। जैसे ही क्लिक करिएगा तो ये देखिए दोस्तों कुछ इस प्रकार से आपका भी खुल जाएगा। उसके लिए दोस्तों यहाँ पर होगा रीसेट सेटिंग। रीसेट सेटिंग पे जैसे ही क्लिक करिएगा, उसके बाद दोस्तों आप अपना जो होगा पासवर्ड, चलिए पासवर्ड डाल देते हैं। आप पासवर्ड डाल दीजिएगा। पासवर्ड डालने के बाद आपका भी कुछ इस प्रकार से खुल जाएगा। और यहाँ से आप दोस्तों रीसेट पे जैसे क्लिक करिएगा, यहाँ से दोस्तों 2-3 मिनट खातिर आपका यानी कि फ़ोन बंद होगा। उसके बाद अपने आप ही खुल जाएगा। जितना वॉइस रिकॉर्डिंग आने में प्रॉब्लम होगा वो सब ठीक हो जाए। तो दोस्तों आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट करके प्लीज़ बताइएगा। चलिए आपसे मिलते हैं और किसी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, बाय दोस्तों।